औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अफ़ज़लु ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वीवर्स, आज मैं जा रहा हूँ अयूब पार्क में। अयूब पार्क की वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगेगी। तो चल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाजरीन, अयूब पार्क में जंगल वॉक देखने के लिए आपको 50 रुपए का टिकट खरीदना पड़ेगा, जिसमें आप लोग चिड़ियाघर भी देख सकते हैं और इसके अलावा उसमें कई सारी किस्मों के झूले लगे हुए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। अगर आप लोग फैमिली के साथ आना चाहते हैं तो आए, आप लोग यहाँ पे आके काफ़ी ज़्यादा आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो का पार्ट 1 मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। इसमें पार्ट 1 में मैं आप लोगों को जो इसका चिड़ियाघर है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। झूले जो है वो हम पार्ट 2 में आप लोगों को दिखाएंगे। तो चल के देखते हैं।
आई होप कि वीडियो आपने एंजॉय की होगी। तो मिलते हैं इसके पार्ट 2 में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।